बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान नेवी में सिविलियन की जॉब जो हैं बैच 2027 जो है अल्फ़ा 27 बैच है, उसमें वैकेंसी जो अनाउंसमेंट होगी उनमें कौन कौन सी पोस्टें हैं एक्सपेक्टेड हैं और उनके जो टेस्ट के हवाले से आपको अपडेट्स देनी है कि उनमें कौन से आपके टेस्ट होते हैं कि अब तैयारी अभी स्टार्ट कर दें। इसमें आपको मैं तमाम चीज़ें बताऊँगा। ये जॉब्स कब तक अनाउंस होंगी, टाइपिंग टेस्ट क्या होता है, टाइपिंग स्पीड कितनी रिक्वायर होती है और यूडीसी एलडीसी असिस्टेंट स्टोरमैन इनकी तालीम वगैरह क्या रिक्वायर होती है, ये तमाम डिटेल्स और कितने आपको टेस्ट होते हैं, रिटन टेस्ट और फिर आगे जो प्रोसेस होता है, ये तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। इसका जो ऐड है इंशाल्लाह जुलाई के महीने में आ जाएगा। आपका जुलाई के तीसरे या आखिरी हफ्ते को आपका जो है ऐड आ जाएगा और आप अप्लाई करेंगे। इसका रिटन टेस्ट जो होते हैं वो जो है अगस्त के महीने में आपके रिटन टेस्ट स्टार्ट हो जाते हैं, इनिशियल रिटन टेस्ट। इसका ऐड जो है जुलाई के आखिरी हफ्ते में। और रिटन टेस्ट में आपके 3 टेस्ट होते हैं, यूडीसी एलडीसी असिस्टेंट के ये 3 टेस्ट होते हैं। यूडीसी एलडीसी असिस्टेंट और स्टेनोटाइप ये 4 पोस्टों के 3 टेस्ट होते हैं। स्टोरमैन और इनके जो है वो 2 टेस्ट होते हैं। असिस्टेंट का जो टेस्ट होता है पहला और यूडीसी का इनका इंटेलिजेंस टेस्ट होता है जिसमें 40 एमसीक्यूज़ होते हैं वर्बल और नॉन वर्बल इंटेलिजेंस के और 18 मिनट का टाइम होता है। फिर नेक्स्ट जो टेस्ट होता है वो एकेडमिक टेस्ट होता है जिसमें जिन्होंने साइंस के साथ की होती है उनके फ़िज़िक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से और जनरल नॉलेज पाकिस्तान स्टडी और इंग्लिश से आते हैं, जबकि जिन्होंने आर्ट्स के साथ मैथ्स तय करते हैं उनके जनरल साइंस जनरल मैथ और जीके पाकिस्तान स्टडी इंग्लिश कंप्यूटर के क्वेश्चन आते हैं। तीसरा जो टेस्ट होता है वो 20 एमसीक्यूज़ होते हैं कंप्यूटर के, उसमें आपका टाइम जो है 10 मिनट का होता है। उसमें एमएस वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट की शॉर्टकट कीज़ और उससे मुतल्लिक आपको जो है क्वेश्चन आता है। ये 3 टेस्ट आप पास करने के बाद जो है आपकी जो है पास कर देते हैं, फिर आपको स्टैम्प लगा देते हैं, फिर आपका रिज़ल्ट आता है 15 से 20 दिनों में। और स्टोरमैन के 2 टेस्ट होते हैं, इंटेलिजेंस और आपका एकेडमिक टेस्ट होता है, ठीक है। एएसके की भी वैकेंसीज एक्सपेक्टेड हैं, ठीक है। अब इसमें जो तालीम रिक्वायर होती है स्टोरमैन के लिए मैट्रिक रिक्वायर होती है, एलडीसी के लिए भी मैट्रिक 10 जमातें पास हो मैट्रिक, और यूडीसी के लिए एफएससी एफए रिक्वायर होती है 12 जमातें, और असिस्टेंट के लिए बीए बीएससी जो 14 जमातें जिन्होंने पढ़ी होती हैं वो असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनोटाइपिक्स के लिए भी 12 जमातों वाला अप्लाई कर सकता है। स्टेनो के लिए कोर्स होता है, वो ज़रूरी नहीं है लेकिन आपकी वो स्पीड वो टेस्ट होगा शॉर्ट एंड का। और टाइपिंग टेस्ट भी होता है। टाइपिंग टेस्ट में जो एलडीसी की स्पीड होती है वो 25 वर्ड्स पर मिनट होती है रिक्वायर जो पासिंग के लिए। यूडीसी के लिए मेंशन नहीं होती लेकिन 30 रिक्वायर होती है, और असिस्टेंट वगैरह के लिए स्टैनो के लिए भी 35 to 40 के दरमियान जो स्पीड है वो आपकी होनी चाहिए टेस्ट पास करने के लिए, ठीक है। तो ये आपकी जो है टाइपिंग स्पीड टाइपिंग टेस्ट होता है। जब आपका इनिशियल टेस्ट पास हो जाता है तो 15 से 20 दिनों के दरमियान आपका रिज़ल्ट आता है। जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट होते हैं उनका फिर होता है टाइपिंग टेस्ट और इनिशियल इंटरव्यू। टाइपिंग टेस्ट जो पास कर लेते हैं और इनिशियल इंटरव्यू क्वालिफाई करने के बाद उनका होता है पर्सनैलिटी टेस्ट। पर्सनैलिटी टेस्ट के बाद इनिशियल मेडिकल भी आपको होता है। इनिशियल मेडिकल में आपको सब चेक करते हैं और उसके बाद शॉर्ट लिस्टिंग होती है और उसके बाद जो है आपका जो है वो फ़ाइनल बोर्ड इंटरव्यू होता है। फ़ाइनल बोर्ड इंटरव्यू में शॉर्ट लिस्टिंग होती है। जिनका फ़ाइनल बोर्ड इंटरव्यू होता है उनके चांसेस होते हैं 80 to 90% के वो सिलेक्ट हो जाए फ़ाइनल मेरिट लिस्ट में। और 2 महीनों के बाद या 1 महीने के बाद आपका फ़ाइनल जो है वो इंटरव्यू होता है और 2-3 महीनों के बाद फिर आपकी जो है फ़ाइनल मेरिट लिस्ट लग जाती है। तो ये आपका प्रोसेस जो है ये मार्च तक ये चलता है। मार्च तक आपका फरवरी तक आपका रिज़ल्ट वगैरह ये तमाम चीज़ें आ जाती है फ़ाइनल मेरिट लिस्ट। तो ये ओवरऑल इनका प्रोसेस होता है और ये एजुकेशन आपकी जो रिक्वायर होती है। इसमें जुलाई में आपका ऐड आ जाएगा। आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। पाक नेवी सिविलियन का जो है अपकमिंग बैच है उसके लिए उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से आप ग्रुप जॉइन कर सकते हो। उसमें मज़ीद आपके साथ जब इसकी वैकेंसी अनाउंस होंगी तैयारी के हवाले से हम डिस्कशन करेंगे, आपके साथ जो है तैयारी के हवाले से तमाम चीज़ें शेयर करेंगे और तमाम चीज़ें वहाँ पे हम ग्रुप में डिस्कस करेंगे। तो ये अपडेट्स है कि आप अभी स्टार्ट कर दें अपनी तैयारी यूडीसी असिस्टेंट एलडीसी के लिए। ये एनएचयू में भी आती हैं, नेवल हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में भी जो वैकेंसीज आती हैं, और पीएनसीए भी में आती है पाकिस्तान नेवी सिविलियन अथॉरिटी, ये कराची में और गवादर वगैरह में ये आपकी वैकेंसी आती हैं। कराची में पोस्टिंग होती है पीएनसीए वालों की, एनएचयू वालों की इस्लामाबाद में होती है पोस्टिंग। तो ये दोनों एक्सपेक्टेड है एनएचयू में भी और पीएनसीए में भी। तो आप इनकी तैयारी जो है अभी से स्टार्ट कर दें, इंटेलिजेंस टेस्ट की और एकेडमिक टेस्ट की और कंप्यूटर टेस्ट की, ये तीनों तैयारी आप स्टार्ट कर दें। टाइपिंग भी स्टार्ट कर दें ताकि जब वैकेंसी आएँ आप अप्लाई करें और आपको जो है तैयारी अच्छी होगी तो आपका टेस्ट जो है ये पास हो जाएगा और आपको बहुत इसमें हेल्प होगी। हमारी प्लेलिस्ट भी है जिसमें हमने जो है 40+ वीडियोज़ हैं हमारी प्लेलिस्ट में, आप वो देख सकते हैं। उसमें तमाम पास पे जो है अल्फ़ा बैच 26 एक्सपीरियंसेस हैं, उसमें तमाम वीडियोज़ हैं। उससे आप तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। वो तमाम वीडियोज़ आपकी जो है प्लेलिस्ट में मौजूद हैं, तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी वहाँ से हो जाएगी, ठीक है। तो आपकी जो है सिविलियन की जॉब
और आपकी जल्द ही अनाउंस होंगी, ठीक है। अगले महीने में एक्सपेक्टेड है, जुलाई के महीने में। तो आप अभी अपनी जो है वो तैयारी स्टार्ट कर दें। जिन्होंने इसमें अप्लाई करना है वो अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें। बहुत शानदार जॉब्स होती हैं सिविलियन की। इसमें आपकी जो है ड्यूटीज़ वगैरह भी आसान होती हैं। हफ्तावार आपको जो है छुट्टी होती है, टाइमिंग भी आपकी अच्छी होती है, इतनी मुश्किल नहीं होती, और जॉब भी जो है वो आसान सी होती है, ठीक है। तो आप इसमें लाजमी अप्लाई करें, इसकी तैयारी करें। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाए, वहाँ से आप जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपका जो है सिविलियन की जॉब्स के लिए जो सिविलियन का बैच है ए 2027।